ਦੇਖੋ ਸਾਨੂੰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰਨਾ ਪੈ ਜਾਵੇ ਭਾਈ ਸੈਕਿੰਡਸ ਫਾਰ ਦ ਐਡਸ ਹੀ ਇਸ ਟੇਕਿੰਗ ਨਥਿੰਗ ਹਰਭਜਨ ਸਿੰਘ ਕੇ ਸਾਥ ਜੀ ਕੀ ਗਾਣਾ ਹੈ ਔਰ ਆਪਨੇ ਹਰਭਜਨ ਸਿੰਘ ਕੇ ਸਾਥ ਸ਼ੂਟ ਕੀਆ ਵੋ ਕੈਸੇ ਕੀ ਸਮਝਦੇ ਇਸ ਪੇ ਪਹਿਲੇ ਤੋ ਵੋ ਹਮਨੇ ਅਭੀ ਸ਼ੂਟ ਨਹੀਂ ਕੀਆ ਉਸਕੋ ਅਭੀ ਰਿਕਾਰਡਿੰਗ ਕੀਆ ਹੈ ਔਰ ਬਿਲਕੁਲ ਨਯਾ ਸੌਂਗ ਹੈ ਵੋ ਅਭੀ ਹਮਨੇ ਲਾਂਚ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕੀਆ ਉਸਕੋ ਵੋ ਸੌਂਗ ਕਾ ਜੋ ਥੀਮ ਹੈ ਵੋ ਮੇਨ ਜੋ ਮਾਂ ਕੇ ਉਪਰ ਹੈ ਹਰਭਜਨ ਸਿੰਘ ਹਮਾਰੇ ਵੀਰ ਹੈ ਮੇਰੇ ਦੋਸਤ ਹੈ ਵੋ ਬਹੁਤ ਹੀ ਆਪਣੀ ਮਾਂ ਕੋ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਿਆਰ ਕਰਤੇ ਹੈ ਹਮਨੇ ਸੋਚਾ ਥਾ ਕਿ ਉਨਕੋ ਇਸ ਸੌਂਗ ਮੇ ਲੇਂਗੇ ਵੀਡੀਓ ਮੇ ਲੇਂਗੇ ਮਗਰ ਜਬ ਉਨਕੋ ਜੇ ਪ੍ਰੋਪਰ ਸੌਂਗ ਸੁਣਾਇਆ ਗਿਆ ਮੈਂ ਔਰ ਮੇਰੇ ਬ੍ਰਦਰ ਜੋ ਰਾਈਟਰ ਹੈ ਸੰਜੇ ਗਲੋਰੀ ਜੀ ਔਰ ਉਹਨੇ ਗਾਣੇ ਕੀ ਇੱਛਾ ਜ਼ਾਹਿਰ ਕੀ ਕਿ ਮੈਂ ਗਾਣਾ ਵੀ ਚਾਹਤਾ ਹੂੰ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਕੇ ਦੇਖਤੇ ਹੈ ਔਰ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਬਾਖੂਬੀ ਹੋਈ ਹੈ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਔਰ ਬਹੁਤ ਅੱਛੇ ਤਰੀਕੇ ਸੇ ਉਹਨੇ ਇਸਕੋ ਗਾਇਆ ਅੱਛਾ ਲਗਾ ਹਮੇ ਕੀ ਗਾਣਾ ਹੈ ਗੁਣਗੁਣਾ ਕੇ ਆਪ ਦੌਰਾ ਕਰ ਲਈਏ ਗਾਣਾ ਹਮਨੇ ਜੋ ਕੰਪੋਜ਼ ਕੀਆ ਉਸਕੋ ਦੋ ਤਿੰਨ ਤਰੀਕੋਂ ਸੇ ਕੀਆ ਹੈ ਔਰ ਜੋ ਵੀ ਹਮੇ ਅੱਛਾ ਲਗਾ ਵੋ ਹਮ ਮਤਲਬ ਉਸਕੋ ਫਾਈਨਲਾਈਜ਼ ਕਰੇਂਗੇ ਅਭੀ ਜੋ ਹਮਨੇ ਕੰਪੋਜ਼ ਉਸਕੋ ਡਨ ਕੀਆ ਹੈ ਮਾਫ ਕਰੀ ਮੇਰੇ ਰੱਬਾ ਮੈਨੂੰ ਬੁਰਾ ਕਿਤੇ ਜੇ ਲੱਗਿਆ ਤੈਨੂੰ ਰਾਤ ਦਿਨੇ ਤੇ ਆਇਆ ਤੈਨੂੰ ਦਿਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਸਾਇਆ ਤੈਨੂੰ ਦੂਰ ਕਦੇ ਨਾ ਮੈਥੋਂ ਹੋਇਆ ਜੋ ਮੰਗਿਆ ਮੈਂ ਪਾਇਆ ਤੇਥੋਂ ਜੱਗ ਵਿੱਚ ਮੇਰਾ ਨਾ ਚਮਕਾਇਆ ਮੈਨੂੰ ਫਰਸ਼ੋਂ ਅਰਸ਼ ਬਿਠਾਇਆ ਪਰ ਇੱਕ ਗਲਤੀ ਮੈਥੋਂ ਹੋਈ ਮੇਰੇ ਦਿਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਬੈਠਾ ਤੇਥੋਂ ਉੱਚੀ ਥਾਂ ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਕਿਆ ਅਨੁਭਵ ਕੈਸਾ ਰਹਾ ਉਨਕੇ ਸਾਥ ਗਾਣੇ ਕਾ ਬਹੁਤ ਹੀ ਅੱਛਾ ਮੇਰਾ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਰਹਾ ਔਰ ਜੇ ਵੀ ਬਾਤ ਬਹੁਤ ਅੱਛੀ ਰਹੀ ਕਿ ਉਨਕੋ ਸੁਰ ਕੀ ਔਰ ਲੈ ਕੀ ਪੂਰੀ ਨੌਲੇਜ ਹੈ ਮੁਝੇ ਲਗਤਾ ਨਹੀਂ ਥਾ ਮਗਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬਾਖੂਬੀ ਬਹੁਤ ਹੀ ਅੱਛੇ ਤਰੀਕੇ ਸੇ ਇਸ ਸੌਂਗ ਕੋ ਮਤਲਬ ਗਾਇਆ ਜੀ ਕਬ ਕਬ ਰਿਲੀਜ਼ਿੰਗ ਹੋਗੀ ਗਾਣੇ ਕੀ ਕਬ ਲੋਕ ਸੁਣ ਪਾਏਗੇ ਰਿਲੀਜ਼ਿੰਗ ਹਮਾਰੀ ਜੋ ਪਲੈਨਿੰਗ ਹੈ ਔਰ ਹਮਾਰੀ ਪੂਰੀ ਟੀਮ ਕਾ ਜੋ ਖਿਆਲ ਹੈ ਕਿ ਇਸਕੋ ਮਦਰਸ ਡੇ ਜੋ ਹੋਤਾ ਹੈ ਉਸ ਪੇ ਰਿਲੀਜ਼ ਕਰੇਂਗੇ ਪ੍ਰੋਪਰ ਅੱਛੇ ਲੈਵਲ ਪੇ ਰਿਲੀਜ਼ ਕਰੇਂਗੇ ਵੀਡੀਓ ਕਰਕੇ ਕਹੀਂ ਜਬ ਹਰਭਜਨ ਸਿੰਘ ਕੇ ਸਾਥ ਗਾ ਰਹੇ ਥੇ ਤੋ ਆਪਕੋ ਕਹੀਂ ਲਗਾ ਕਿ ਵੋ ਉਨਕੋ ਸਿਖਾਨਾ ਪੜੇਗਾ ਜਾਂ ਕੁਛ ਐਸਾ ਥਾ ਨੋ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਬਿਲਕੁਲ ਨਹੀਂ ਜੀ ਵੋ ਤੋ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਉਨਕੀ ਪਕੜ ਹੈ ਮਤਲਬ ਹਰ ਬਾਤ ਪੇ ਜੋ ਬੋਲਿੰਗ ਕਰਤੇ ਹੈ ਬੋਲਿੰਗ ਪੇ ਬਹੁਤ ਅੱਛੀ ਪਕੜ ਹੋਤੀ ਹੈ ਤੋ ਸੰਗੀਤ ਪੇ ਵੀ ਉਸਕੀ ਮਤਲਬ ਪ੍ਰੋਪਰ ਜੋ ਪਕੜ ਹੈ ਉਨਕੀ ਬਹੁਤ ਮਤਲਬ ਮਜ਼ਾ ਆਇਆ ਮੁਝੇ ਗਾ ਕਰਕੇ ਉਨਕੇ ਸਾਥ ਵੀ ਉਹ ਆਪਣੇ ਮਦਰ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਅਟੈਚਮੈਂਟ ਜੀ ਇਹ ਹਮਾਰਾ ਖਿਆਲਾਤ ਮਤਲਬ ਪਹਿਲੇ ਕਾਫੀ ਟਾਈਮ ਸੇ ਥੇ ਔਰ ਹਮਾਰੇ ਜੋ ਇਸ ਸੌਂਗ ਕੇ ਰਾਈਟਰ ਹੈ ਗਲੋਰੀ ਸੰਜੇ ਗਲੋਰੀ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸੋਚ ਰੱਖਾ ਤਾਂ ਪਹਿਲੇ ਸੇ ਕਿ ਮਤਲਬ ਕਿਉਂਕਿ ਹਰਭਜਨ ਸਿੰਘ ਕੀ ਆਪਣੀ ਮਦਰ ਆਪਣੀ ਮਾਂ ਕੇ ਸਾਥ ਬਹੁਤ ਅਟੈਚਮੈਂਟ ਹੈ ਔਰ ਹਮਨੇ ਸੋਚਾ ਥਾ ਕਿ ਉਨਕੋ ਰਿਕੁਐਸਟ ਕਰੇਂਗੇ ਕਾਫੀ ਟਾਈਮ ਸੇ ਹਮ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਥੇ ਉਨਕੋ ਮਿਲਨੇ ਕੀ ਮਗਰ ਟਾਈਮ ਮਿਲ ਨਹੀਂ ਪਾ ਰਹਾ ਥਾ ਤੋ ਹਮਨੇ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਗਏ ਔਰ ਵਹਾਂ ਉਨਸੇ ਮੀਟਿੰਗ ਗਈ ਔਰ ਬਹੁਤ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਸ ਸੌਂਗ ਕੋ ਐਪਰੀਸ਼ੀਏਟ ਕੀਆ ਔਰ ਅੱਛੇ ਤਰੀਕੇ ਸੇ ਸੁਣਾ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮਤਲਬ ਹਮੇ ਬਹੁਤ ਐਪਰੀਸ਼ੀਏਟ ਕੀਆ ਔਰ ਹਮੇ ਯੈਸ ਕਰ ਦੀ ਕਿ ਹਮ ਮਤਲਬ ਵਰਕ ਕਰੇਂਗੇ ਕੰਮ ਕਰੇਂਗੇ ਇਕੱਠੇ ਜੀ ਵੀਡੀਓ ਮੇ ਉਨਸੇ ਜੋ ਹੈ ਵੀਡੀਓ ਕੀ ਤੋ ਆਪ ਚਲੀ ਰਹੀ ਥੀ ਜੀ ਹਮਨੇ ਐਸੇ ਸੋਚਾ ਥਾ ਕਿਉਂਕਿ ਉਨਕੋ ਵੀਡੀਓ ਮੇ ਤੋ ਮਤਲਬ ਉਨਕੋ ਲੈਣਾ ਹੀ ਥਾ ਹਮਨੇ ਮਗਰ ਮੇਰੀ ਬਾਤ ਤੋ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਥੀ ਉਨਕੇ ਸਾਥ ਗਲੋਰੀ ਭਾਈ ਕੀ ਬਾਤ ਹੋਈ ਥੀ ਔਰ ਉਹਨੇ ਜਬ ਬਜੀ ਭਾਈ ਕੋ ਰਿਕੁਐਸਟ ਕੀ ਔਰ ਕਿ ਅਗਰ ਹੋ ਸਕਤਾ ਐਸੇ ਹਮ ਮਤਲਬ ਡਿਊਟ ਇਸਕੋ ਬਣਾ ਕਰਕੇ ਜੈਸੇ ਮੈਂ ਗਾ ਲੂੰਗਾ ਔਰ ਭਜੀ ਭਾਈ ਗਾ ਲੇਂਗੇ ਤੋ ਉਹਨਾਂ ਨੇ
मतलब यस कर दी, हमें मतलब काफ़ी खुशी हुई, उनको लगा कि मैं कर सकता हूँ और उन्होंने बाखूबी किया इसको। अभी शूटिंग कर ली है या अभी रिहर्सल ही हुई है? नहीं, रिहर्सल नहीं, अभी हमने फाइनलाइज रिकॉर्डिंग थी इसकी, जो मतलब जो इसकी रिकॉर्डिंग थी वो हो गई है, डबिंग हो गई है, और अभी इसकी शूटिंग हम थोड़ा मतलब थोड़े टाइम के बाद करेंगे, और शूटिंग भी बहुत ही अच्छे लेवल पे करने की कोशिश करेंगे जी। लिखा हरभजन सिंह के लिए, क्या गाना है और कैसे आपके मन में आया कि उसने हरभजन सिंह के लिए गाया? देखिए, ये मतलब मैं ये नहीं कहूँगा कि मैं इस गाने को मैंने सोच के लिखा है, तो बस ऐसे एक जब अपने जो ज़िंदगी में हर बंदे के लिए, हर इंसान के लिए उसकी माँ एक बहुत इम्पॉर्टेंट फीचर है उसकी ज़िंदगी का, और लिखते रहते हैं इधर उधर का कुछ ना कुछ, तो एक दिन बस ऐसे ही सोचा कि क्यों ना माँ पे कुछ लिखा जाए, तो जो दिल की आवाज़ जो कुछ मन में आया तो वो कागज़ पे लिख दिया, तो फिर कुछ अपने दोस्तों को इधर उधर को सुनाया तो सबने कहा कि बहुत अच्छा लिखो गया है, तो फिर एक दिमाग में मेरे में आया कि इसको जब एक प्रोजेक्ट के रूप में मैंने अपने मन में सोचना शुरू किया, तो कुछ गाने के लिरिक्स ऐसे हैं, कुछ बोल ऐसे हैं, तो मुझे लगा कि इस गाने पे कोई ना कोई ऐसी पर्सनैलिटी होनी चाहिए कि जिसके मुंह से ये सब चीज़ें मतलब वो एक रियलिटी लगे। जैसे गाने में एक बोल है कि मैनू फर्शों जग विच मेरा ना चमकाया, मैनू फर्शों अर्श पुजाया, तो एक आम इंसान या एक आम मॉडल से मैं इसको वीडियो में गवाता हूँ तो वो एक रिलैक्स्ड चीज़ नहीं लगती है। तो मुझे लगा कि कुछ ऐसा मैं मतलब अपने दिमाग में सोचने का कि कोई ऐसी पर्सनैलिटी हो जिसके मुंह से ये चीज़, तो एकदम से मेरे मन में स्ट्राइक किया, मेरे दिमाग में स्ट्राइक किया नाम, दैट वाज ऑफ हरभजन सिंह जी। देयर मे बी सो मैनी पीपल जो फर्श से लेकर आज तक गए हैं, लेकिन उनको लोग रिकॉग्नाइज करते हैं या कितने करते हैं, एंड ही इज अ वर्ल्ड लेवल फिगर, और उनको देखने से एकदम हर बंदा समझता है कि ये उनके बारे में सबको पता है कि व्हाट ही हैज अचीव्ड इन हिज लाइफ। वो आपको पहले से जानते थे या संपर्क करने के लिए? नहीं, देखिए मुझे बहुत जद्दोजहद करनी पड़ी, क्योंकि मैं अपने एक आइडिया में एक बिल्कुल क्लियर हो गया था कि ये सॉन्ग जो है मुझे हरभजन जी की और उनके मदर के साथ इसको शूट करना है, तो बहुत जगह हमने ट्राई की, मैं और लखविंदर लक्की जी, हमने क्योंकि ही इज़ अ वेरी गुड सिंगर, बहुत वर्सेटाइल सिंगर हैं, तो हमने पहले उसको एक रफ डब किया लक्की जी की आवाज़ में, और हमें लगा बड़ा अच्छा गाना बन गया, तो उसके बाद हमने फिर शुरू किया कि किस तरह से, तो लक्की जी ने भी अपने सोर्सेज से, मैंने भी अपने सोर्सेज से बहुत ट्राई किया कि उनको किसी तरह से कॉन्टैक्ट करें, लेकिन हमें हो नहीं पा रहा था। तो सडनली जैसे कुछ होना होता है, तो एक दिन मैंने टीवी ऑन किया, तो टीवी पे मैच चल रहा था रणजी ट्रॉफी का, पंजाब वर्सेस यूपी, तो मैंने देखा कि स्टेडियम भी इतना ज़्यादा भरा नहीं है, तो एकदम से मैंने लक्की जी को फ़ोन किया कि चलो हम चलते हैं मोहाली, तो इंस्टेंटली ही सेड ओके हम निकलते हैं। तो वहाँ पे हम गए, वहाँ पे जाकर के हमने रिक्वेस्ट की कि हम हरभजन जी से मिलना चाहते हैं, तो देन द मैच वॉज ऑन, तो वी आर टोल्ड कि दिस इज़ नॉट अलाउड, तो फिर हमने एक रिक्वेस्ट उनको लिख के भेजी कि आप प्लीज़ हरभजन जी को बताइए कि लखविंदर लक्की जी की तरफ से, तो उनका फिर हमें मैसेज आ गया कि आफ्टर द मैच आई कैन सी, तो उसके बाद हम उनको मिले, तो हमने उनको सॉन्ग सुनाया, तो पहले तो हमें लगा था कि आफ्टर द मैच वो एकदम से जाने लगेंगे, तो हमने अपना सॉन्ग जो था उसको एक पेन ड्राइव में ले लिया कि उनको एकदम से पकड़ा देंगे कि आप सुन के बाद में हमें बता दीजिए, बट ही गेव अस सम टाइम, तो बस कुदरत ने चाहा, उनसे मुलाकात हुई, हमने उनको अपना जब सॉन्ग सुनाया तो ही वॉज क्वाइट इम्प्रेस्ड, तो हमने ये उनको बताया कि हम ये किस मतलब पर्पज से कर रहे हैं कि इट्स नॉट ए प्रोफेशनल सॉन्ग और एक कमर्शियल कोई वेंचर नहीं है, तो ये हम हमारा प्लान है कि हम इसको मदर्स डे पे वी वांट मतलब रिलीज नहीं बल्कि वी विल डेडिकेट इट टू द ऑल द मदर्स ऑफ द वर्ल्ड एज ही हैज ट्वीटेड इन हिज ट्विटर। तो फिर क्या उनका एकदम से रिएक्शन का क्या रहा ये गाना सुनने के बाद? गाना देखिए वो बैठे थे, पहले मैंने उनको रिक्वेस्ट की कि अगर आपके पास टाइम है तो मैं आपको सुना सकता हूँ ये सॉन्ग, तो उन्होंने कहा सुनाइए, तो मैंने उनको पहली लाइन सुनाई, तो ही वॉज सिटिंग लाइक दिस, उसके बाद अगली लाइन है, जब पूरा सॉन्ग ख़त्म हुआ तो उन्होंने थोड़ा सर को ऊपर किया एंड ही सेड पंजाबी में कि पाजी रोंगटे खड़े हो गए, मतलब उन्होंने इतना ज़्यादा उसको अपने आप में ले लिया और अपने आप से जोड़ लिया एकदम से, तो उन्होंने पूछा कि आप मुझसे क्या चाहते हो, तो मैंने कहा भाजी
हम ये चाहते हैं कि इस गाने का जब वीडियो हम आप पे शूट करें, क्योंकि यू आर द मतलब बेस्ट पर्सन फॉर दिस सॉन्ग. तो ही स्टेट वे सेड ओके यस आई विल डू इट फॉर यू. अच्छा ये तो बात वीडियो की थी. हाँ, तो आपने उनको गाने के लिए कैसे? गाने के लिए ऐसा जी कि गाना वैसे तो हम शूट कर चुके थे, लेकिन फिर हमारी एक दो मीटिंग्स हुई तो हमें लगा कि इसको दोबारा से किसी और भी तरह से इसको रिकॉर्ड करके देखना चाहिए कि शायद और बेटर कोई रिजल्ट आ सके. वैसे एक दिन मेरे दिमाग में मतलब आई तो मैंने कहा कि भाजी व्हाई डोंट यू ट्राई इट, कि आप भी तो ही सेड यार हाउ कैन आई सिंग. मैंने कहा यू कैन सिंग, मैंने कई आपकी इंटरव्यूज में टीवी वगैरह पे आपको गुनगुनाते हुए देखा है, तो आई थिंक यू कैन डू इट, तो लेट्स ट्राई. तो ही सेड ओके चलो हम करके देखते हैं फिर. तो बट व्हेन ही केम ही रिकॉर्डेड इट लाइक ए प्रोफेशनल सिंगर. ही वॉज फुल ऑफ स्पिरिट, फुल ऑफ एनर्जी, एंड ही डिड इट. दो तीन कंपोजिशंस में उन्होंने गाया एंड ही एंजॉयड इट एंड वी एंजॉयड इट टू. आपके मन में क्या विचार था और उनके साथ काम करने के बाद आपके मन में क्या विचार आया? देखिए पहले जब फॉर अबाउट 6 मंथ्स हम उनको मिल ही नहीं पा रहे थे, तो हमें एक लगने लग गया कि यार शायद ये कोई दूसरी दुनिया के बंदे हैं और पता नहीं हम मिल पाएंगे कि नहीं. बट द मोमेंट वी मेट हिम तो इतना ऐसे लगा कि जैसे मतलब कि इतना सिंपल और इतना सादा बंदा इस दुनिया में है. तो क्योंकि हम लोग तो उनको टीवी वगैरह पे देखते थे या कुछ देखते थे, लेकिन जब रूबरू उनसे मुलाकात हुई तो जाने का ही इज अ जेम ऑफ अ पर्सन. अच्छा ये गाने के बारे में बताइए, कब लिखा था आपने, कितनी देर पहले? ये करीब मेरा ख्याल 3-4 साल हो गए होंगे मुझे लिख के रखे हुए, लेकिन बस ये मन में यही था कि इसको अगर करना है तो किसी लेवल पे करना है और किसी ऐसे बंदे के साथ करना है कि जब ये आए तो एकदम से आम पब्लिक और हर बंदा इसको अपने साथ रिलेट करके देख सके. अभी आपसे बातचीत में हमें पता लगा कि आपने भगवान को भी इसमें मतलब गाने में ये कहा है कि आखिर उनकी भी तो माँ है जी. तो क्या है वो एक छोटा सा पहरा उसमें एंड में मतलब ये कहा गया है कि क्योंकि इसकी शुरुआत भी ऐसे थी कि भगवान को कि आपने मुझे सब कुछ दिया है, मैं आपके कारण आज फर्श से लेके अर्श तक पहुंचा हूं, बट स्टिल मेरे दिल में आपसे भी कोई ऊपर है और वो मेरी माँ है. फिर उसको जस्टिफाई करने के लिए बिल्कुल एंड में कहा गया है कि तू केड़ा समानो लत्था तेरी भी माँ होनी रब्बा, जद जद तू धरती ते आया तेनू भी किसे माँ ने जाया. कि भगवान भी अगर वो कृष्ण जी के रूप में आए हैं या नानक जी के रूप में आए हैं या राम जी के, तो उनको भी माँ की जरूरत पड़ी है इस दुनिया में आने के लिए. तो इसलिए कहा कि तू केड़ा समानो लत्था तेरी भी माँ होनी रब्बा, जद जद तू धरती ते आया तेनू भी किसे माँ ने जाया. सो तेरी माँ या मेरी माँ है, माँ की सब तो उच्ची थां है.